अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों बुज़ुर्गों, आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल एंड फेसबुक पेज खरल फार्मिंग बिजनेस। दोस्तों, इस वक्त मैं मौजूद हूँ भाई मोहम्मद हसन के डेरे पर। तो उनसे आज हम जानेंगे इनके पास कितने जानवर मौजूद हैं, कितनी कट्टियाँ, कितने कट्टे और कौन सी नस्ल है, कितने वज़न वाली हैं। तो इंशाल्लाह फुल वीडियो शाम 4 बजे आएगी। वीडियो का इंतज़ार करना है। इंशाल्लाह मेरे भाइयों का ज़रूर फ़ायदा होगा।